सराती वाला। चलो वो हो गया तू। हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। गाइस, आज की वीडियो, आज की लोकेशन काफ़ी ज़्यादा औसम होने वाला है गाइस। और आज हम जिस प्लेस में आए हैं वो प्लेस स्पेशली पिकनिक के लिए काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर प्लेस है। और ये प्लेस का नाम है सुगा बांध। हम लोग आज 4 लोग आए हैं, मेरा भाई और साथ में सुखी है। लोग उधर नहा रहे हैं, मैं भी उधर जाता हूँ। तो आप लोग लोकेशन एंजॉय करो और लास्ट तक वीडियो देखना। थोड़ी गर्मी वाली सीज़न चल रही है, तो इसी बहाने मैंगो जूस पीना तो बनता है। तो हम लाए हैं मैंगो जूस, अभी पीते हैं इसको, फिर चढ़ते हैं ऊपर पहाड़ में और आप लोग को दिखाते हैं नज़ारे। चलो देखो, मज़ा पी रहे हैं। और सूरज नीचे कहाँ से दिखा भाई, ऐसे प्लास्टिक में मारे जा रहे हो। आओ खाओ, मस्ती करो। ये है आशीष दादा। अरे जोन भाई देखो कितना स्मार्ट लगता है। शायद से गाइज ये वाली लोकेशन आप लोग देख लिए होंगे, पर अभी हम आप लोग को दूसरी लोकेशन दिखाएंगे जहाँ से सुगा बांध की नज़ारा बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार आती है। इस नदी से ऊपर में एक चट्टान है, वहाँ से जाके मारते हैं नज़ारा सुगा बांध की। तो चलो भाई लोग, अरे सुगा बांध की प्यारी सी नदी। और अभी हम लोग चढ़ेंगे ऊपर, थोड़ा सा उधर घूम के आते हैं चट्टान से ऊपर। अगर आप आना चाहोगे तो ये रही नदी, और आप ऐसे ऐसे आना, फिर ऐसे और इधर से आके चले आना ऊपर। तो हम लोग जो चट्टान में जाना चाह रहे हैं वहाँ भी निकल चुके हैं। हम लोग का इधर से रास्ता है। यही वो लोकेशन है जिस लोकेशन की हम बात कर रहे थे, है ना मज़ेदार। सबसे अच्छी बात यह है गाइज कि यहाँ नेटवर्क दिखा रहे, देखो बोले थे ना आप लोग को नेटवर्क पकड़वाएंगे। यहाँ से आकर फोन मार सकते हो। लुक एट द व्यू मैन, क्या नज़ारा है। वहाँ देखो सुगा बांध और आसपास की पहाड़ियाँ काफ़ी खूबसूरत लग रही है। और इधर में गांव है और चारों तरफ पहाड़ी पहाड़। तो हम लोग सुगा बांध से कम 2 किलोमीटर, 1 किलोमीटर ना, 1 किलोमीटर शायद आ गए हैं हम लोग इधर जंगल में। हम लोग का वहाँ बाइक खड़ा है, देखो वहाँ जहाँ शेड दिख रहा है आप लोग को, वहाँ पे बाइक छोड़ कितना 1 किलोमीटर में ये चट्टान के ऊपर आए हुए हैं यहाँ पर। तो ये देखो इधर का लोकेशन, फोटो शूट
आप वीडियो के लिए बहुत एक नंबर जगह है। तो हम लोग किधर अभी फोटो शूट करेंगे। ओए रुक रुक रुक, लोकेशन बता इधर कैसा है। बहुत मस्त लोकेशन है यार। ये तो पूरा गाँव पहाड़ साफ दिखाई देता है। और अच्छा क्या हो सकता है, उधर जंगल ही जंगल है, उधर गाँव और चट्टान काफी शानदार है। आओ कभी आप सुगा बांध आते हो तो यार चढ़ के देखो यार लोकेशन। यहाँ नेटवर्क दिखाता है, बहुत अच्छा है नहीं। हाँ मस्त। लाइव और वीडियो कॉल सबको दिखा सकते हैं भाई इधर। तो जल्दी भागना पड़ेगा। चढ़े तो फिर रास्ता नहीं मिलेगा भागने के लिए भाई। हाँ। लोग मेरे ब्रो लोग को बहुत ज़्यादा भूख लगी, इन लोग को जाके घर में खाना खिलाते हैं। और हम लोग पूरा घूम लिए, नज़ारा मार लिए, अब हम लोग घर वापस हो रहे हैं। वीडियो को हम लोग यहीं पे एंड करते हैं। सो ब्रो लोग कीप लविंग सपोर्ट। तो भाई लोग वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। एंड कीप लविंग एंड कीप सपोर्टिंग गाइस। भाई लोग बहुत प्यार दे रहे हो, बहुत अच्छा लगता है। एकदम वीडियो को फैला दो, बस अपना लोकल ही लौंडा है हम लोग। और प्यार बरकरार रखना, ठीक ना। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत जल्द ही। अगला वीडियो शादी वाला आने वाला है, सराती वाला। चलो वो हो गया।